हेलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग। चलतु आज बनैबा चुली रे आमे चिकेन करी। आमे सोरिष तेल दे देले एबे आमे सोरिष तेल देइचंती। प्रथम आमे आलू गुडी को भाजी नबा। सेतरे टिके लूण पके नउछ। फ्रेंड्स आलू गुडी को होई आसलानी ताको आमे काढी नबा। एबे आमे गोटा गरम मसला पके नबा। एबे आमे पियाज गुडी को पके नले। चुली रे खाइबा केते टेस्टी देखंतु केते सुंदर देखा होची। बे आमे लूण पके नउचंदी। पियाज गुडी को लाइट ब्राउन हे आसलानी तो आमे अदा रसुण पेस्ट देई नबा। एबे मसालार गंध गलानी तो आमे लंका गुंड देई नउचंदी। बे आमे हळदी गुंड आ धनिया गुंड को देई नबा। धनिया गछ नै ताको पके देबा। एबे चिकन हे आसलानी तो आमे या धरे धनिया पत्र दे नबा। या धरे आमे गरम मसला गुंड नै दे नउचंदी। फ्रेंड्स मो वीडियो जदी भल लागुची तो लाइक शेयर आ सब्सक्राइब करिया को तमे भूलिबेनी। चलन तबे सर्व करबा। एबे हमरा चिकन बड़ा सरी गला।